तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में। तो अपना जो प्रॉब्लम है फ्रंट में सीबीएस से यहाँ से अपने को कुछ आवाज़ आती है, यानी कि अगर हम पिछला ब्रेक दबाते तब भी वो आवाज़ आती है, अगला ब्रेक दबाए तब भी आवाज़ आती है, और अगर बाई चांस गाड़ी जो है हमारी किसी गड्ढे में चली जाए तो तब भी वो आवाज़ आता है। ड्रम का एक धड़म करके जो है आवाज़ आता है। ड्रम वाले मॉडल में SP125 के ड्रम वाले मॉडल में ही ये आवाज़ सुनने को मिलता है। तो काफ़ी ये एक कह सकते हैं कि बोरिंग चीज़ है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और ये आवाज़ जो है हर बार नहीं आती, कभी कभी आती है, लेकिन कभी कभी भी ये आना नहीं चाहिए क्योंकि बहुत बोरिंग सा फील होता है, गलत लगता है। एक जो नई गाड़ी के साथ अगर कोई ऐसा साउंड हमें मिले तो थोड़ा सा ठीक नहीं लगता। जब भी हम ब्रेक दबाते तब यहाँ से फिक्स तो पता नहीं, लेकिन यहाँ से कहीं से साउंड आती है। तो एक जो अपने भाई है उन्होंने कमेंट करके कहा था कि इसका कोई सॉल्यूशन निकालो, तो इसका सॉल्यूशन खुद मुझे भी चाहिए था और उन भाई ने भी काफ़ी बार जो है कमेंट किया था। तो अपन सॉल्यूशन निकालने के लिए शोरूम में चले गए और उनसे पूछा। एक आदमी से नहीं, 2-4 आदमी से वहाँ पे शोरूम में जो थे, जो भी काम पे थे वहाँ पे, उनसे पूछा, 2-4 लोगों से पूछा, लेकिन सब ने यही बताया कि ये जो है सीबीएस का साउंड है और इसका जो है कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। फ़िलहाल तो इसका सॉल्यूशन नहीं मिला अपने को, तो अभी क्या कर सकते हैं। कंपनी वालों की यानी कि शोरूम वाले के पास भी इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, तो हम क्या कर सकते हैं। हम खुद से अगर जो है कुछ करना चाहे तो सीबीएस के साथ छेड़छाड़ होगी और प्रॉब्लम हमें ये होगा। तो खुद से जो है कोई छेड़छाड़ मत करो। फ़िलहाल तो मैंने कंपनी में कंप्लेंट कर दी है कि मेरे साथ ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, और वो देखते हैं अब कुछ कर पाते हैं या नहीं, कोई इसका सॉल्यूशन मिलता है या नहीं। क्योंकि जो है साउंड काफ़ी जो है गलत आता है, एक धड़म करके जो है साउंड आता है। बाइक गड्ढे में जाए, ब्रेक दबाए, दोनों में से कौन सा भी अगर हम ब्रेक दबाए तो भी साउंड आता है। तो ये ड्रम वाले मॉडल में प्रॉब्लम काफ़ी गलत है और ऐसा नहीं होना चाहिए। बाकी भी अगर हम जो है ड्रम मॉडल वाली दूसरी बाइक देखें तो उनमें जो है ऐसा साउंड सुनने को तो नहीं मिला, क्योंकि अपन ने भी जो है काफ़ी सारी बाइक ऐसे यूज़ किए, लेकिन उनमें से किसी में भी ऐसा जो है प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला, लेकिन अपनी बाइक में मिल रहा है। तो सोचा था कि इसका कोई सॉल्यूशन शोरूम में जाने के बाद मिल जाएगा तो अच्छा हो जाएगा, लेकिन अभी तक तो कोई सॉल्यूशन नहीं है। तो देखते हैं, अगर आगे कंपनी में अब तो कंप्लेंट कर दी है, अगर उनसे कोई सॉल्यूशन मिलता है तो अच्छी बात है। सॉल्यूशन होना चाहिए, क्योंकि प्रॉब्लम है तो उसका सॉल्यूशन भी ज़रूर होता है और इसका भी सॉल्यूशन होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी ज़रूरी है ये चीज़। इतना अच्छा जो है सब कुछ इसमें मिल जाता है, लेकिन जब किसी के सामने एक गड्ढे में से आवाज़ आ जाए तो नई बाइक का कोई जो है, तो किस बात की नई बाइक रहती है यार, थोड़ा सा गलत लगता है। और ये आवाज़ जो है हर बार भी नहीं आता, कभी कभी आता है, लेकिन कभी कभी भी नहीं आना चाहिए, मुझे भी लगता है। और बाकी जो है मेरे जैसे, यानी कि मेरे भाई जो भी SP125 ड्रम वाला मॉडल यूज़ करते हैं, उन सभी को लगता है कि ये प्रॉब्लम ठीक होना चाहिए, और मुझे भी लगता है कि ठीक होना चाहिए। तो फ़िलहाल तो कोई सॉल्यूशन नहीं है, कंपनी के पास भी सॉल्यूशन नहीं है, यानी कि शोरूम वाले के पास भी कोई इसका सॉल्यूशन नहीं है, तो हम क्या कर सकते हैं। तो आप में से कोई अगर कोई जुगाड़ करना चाहे तो वही थोड़ा सा संभाल के करो, क्योंकि जो है ब्रेक के साथ खिलवाड़ मत करो। आपको ही तकलीफ होगी, आपको ही खर्चा बढ़ सकता है, आपका खर्चा बढ़ेगा। तो थोड़ा सा जो है समझ रहे हो ना, तो उस टाइप से। बाकी अगर कोई इजीली सॉल्यूशन मिल जाए इसका तो कमेंट करके कोई बता सकता है कि कोई ऐसा अगर मेरा भाई है जो काफ़ी जो है ज़्यादा टैलेंटेड है और उसने इस प्रॉब्लम का अगर सॉल्यूशन निकाला है, तो भाई कमेंट में ज़रूर बता देना। किसी और को जो है हेल्प हो सकती है आपके एक कमेंट से, आपकी जो है जानकारी से। तो कमेंट करके आप ज़रूर बता देना। बाकी जैसे ही मुझे जो इसका सॉल्यूशन अगर कंपनी वालों की तरफ से या फिर शोरूम वालों की तरफ से, जिनके भी तरफ से मिल जाता है कभी भी, तो सबसे पहले जानकारी वाला वीडियो आप तक पहुंच जाएगा। फ़िलहाल तो इसका कोई सॉल्यूशन है ही नहीं, तो एडजस्ट करना पड़ेगा। बाकी जैसे ही कोई सॉल्यूशन मिलता है आपके लिए वीडियो बन जाएगा, जानकारी आपको मिल जाएगी। तो बस वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक कर सकते हैं। बाकी अगर आपको बाइक से रिलेटेड ऐसे काफ़ी सारे अलग अलग टाइप के वीडियो देखना पसंद है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। क्या पता जल्दी इसका जो है कोई सॉल्यूशन मिल जाए। तो जल्दी मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।